देवी पूज्य पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखार। कहि प्रिय बचन विवेकमय, कीन्ह मातु परितोष। लगे प्रबोधन जानिके, प्रगट विपिन गुण दोष। देवी पूज्य पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। विवेक में प्रिय वचन कहकर माता को संतुष्ट किया और फिर बन के गुण दोष प्रकट करके वे जानकी जी को समझाने लगे। मास रामायण 14वां विश्राम। देवी पूज्य पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। मातु समीप कहत सकुचाही, बोले समौ समुझ मन माही। राजकुमार सिखावन सुनहु, आनि भांति जिय जनि कुछ गनहु। माता के समान सीता जी से कुछ कहने में सकुचाते हैं, पर मन में यह समझ कर कि यह समय ऐसा ही है, वे बोले, हे राजकुमारी, मेरे सिखावन सुनो, मन में कुछ दूसरी तरह न समझ लेना। आपन मोर नीक जो चहूँ, बचनो हमार मानि गृह रहूँ। आयसु मोर सासु सेवकाई, सब विधि भामिनी भवन भलाई। जो अपना और मेरा भला चाहती हो तो मेरा वचन मानकर घर रहो। हे भामिनी, मेरी आज्ञा का पालन होगा, सास की सेवा बन पड़ेगी। घर रहने में सभी प्रकार से भलाई है। यही ते अधिक धर्म नहीं दूजा, सादर सासु ससुर पद पूजा। जब जब मातु करहि सुधि मोरी, हुई है प्रेम विकल मति भोरी। आदर पूर्वक सास ससुर के चरणों की पूजा सेवा करने से बढ़कर दूसरा कोई धर्म नहीं है। जब जब माता मुझे याद करेंगी और प्रेम से व्याकुल होने लगेंगी तो उनकी बुद्धि भोली हो जाएगी, वे अपने आप को भूल जाएंगी। तब तब तुम कही कथा पुरानी, सुंदर समुझायहु मृदु बानी। कहूँ सुभाऊ सपथ सत मोहि, सुमुख मातु हित राखऊ तोहि। हे सुंदरी, तब तब तुम कोमल बाणी से पुरानी कथाएं कह कहकर इन्हें समझाना। हे सुमुखी, मुझे सैकड़ों सौगंध है, मैं यह स्वभाव से ही कहता हूँ कि मैं तुम्हें केवल माता के लिए ही घर पर रखता हूँ। देवी पूज्य पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। गुर श्रुति सम्मत धर्म फलु, पाई बिनहि कलेस। हठ बस सब संकट सहे, गालव नहुस नरेश। देवी पूज्य पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। मेरी आज्ञा मानकर घर पर रहने से गुरु और वेद के द्वारा सम्मत धर्म के आचरण का फल तुम्हें बिना ही क्लेश मिल जाता है, किंतु हठ के वश होकर गालव मुनि और राजा नहुस आदि सबने संकट ही सहे। देवी पूज्य पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। मैं पुनि करि परमान पितु बानी, बेग फिरब सुनि सुमुखी सयानी। दिवस जात नहीं लागी बारा, सुंदर सिकवन सुनऊ हमारा। हे सुमुखी, हे सयानु, सुनो, मैं भी पिता के वचन को सत्य करके शीघ्र ही लौटूंगा, दिन जाते देर नहीं लगेगी। हे सुंदरी, हमारी यह सीख सुनो। जाओ हठ करहु प्रेम बस बामा, तो तुम दुख पाऊ परिणामा। कानन कठिन भयंकर भारी, घोर घाम हिम बारी बयारी। हे बामा, यदि प्रेमवश हठ करोगी तो तुम परिणाम में दुखी पाओगी। वन बड़ा कठिन, क्लेशदायक और भयानक है। वहाँ की धूप, जाड़ा, वर्षा और हवा सभी बड़े भयानक हैं। कुश कंटक मग का कर नाना, चलब पयोधि बिनु पद त्राना। चरण कमल मृदु मंजु तुम्हारे, मार्ग अगम भूमि धर भारे। रास्ते में कुछ कांटे और बहुत से कंकड़ हैं, उन पर बिना जूते के पैदल ही चलना होगा। तुम्हारे चरण कमल कोमल और सुंदर हैं। रास्ते में बड़े बड़े दुर्गम पर्वत हैं।
कंदर खोह नदी नद नारे, अगम अगाध न जाहि निहारे। भालू बाघ वृक के हरि नागा, करहि नाद सुनि धीरज भागा। पर्वतों की गुफाएं, खो, दर्रे, नदियां, नद और नाले ऐसे अगम्य और गहरे हैं कि उनकी ओर देखा तक नहीं जाता। रीछ, बाघ, भेड़िए, सिंह और हाथी ऐसे भयानक शब्द करते हैं कि उन्हें सुनकर धीरज भाग जाता है। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। भूमि शयन बल कल बसन, असनु कंद फल मूल। ते की सदा सब दिन मिलहि, सबुई समय अनुकूल। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। जमीन पर सोना, पेड़ों की छाल के वस्त्र पहनना और कंद मूल फल का भोजन करना होगा, और वे भी क्या सदा सब दिन मिलेंगे। सब कुछ अपने अपने समय के अनुकूल ही मिल सकेगा। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। नर आहार रजनी चर चरहि, कपट वेश विधि कोटिक करहि। लागई अति पराग कर पानी, विपिन विपत्ति नहीं जाई बखानी। मनुष्यों के खाने वाले निशाचर राक्षस फिरते हैं, वे करोड़ों प्रकार के कपट रूप धारण कर लेते हैं। पहाड़ का पानी बहुत ही लगता है, वन की विपत्ति बखानी नहीं जाती। ब्याल कराल बिहग बन घोरा, निशिचर निकर नारी नर चोरा। डर पहि धीर गहन सुधियाए, मृगलोचन तुम भीर सुभाए। वन में भीषण सर्प, भयानक पक्षी और स्त्री पुरुषों को चुराने वाले राक्षसों के झुंड रहते हैं। वन की भयंकरता याद आने मात्र से धीर पुरुष भी डर जाते हैं। फिर हे मृगलोचनी, तुम तो स्वभाव से ही डरपोक हो। हंस गमन तुम नहीं बन जोगी, सुन अपजस मोहि देहि लोगु। मानस सलिल सुधा प्रतिपाली, जियहि किलवन पयोधि मराली। हे हंसगमनी, तुम वन के योग्य नहीं हो। तुम्हारे वन जाने की बात सुनकर लोग मुझे अपजस देंगे, बुरा कहेंगे। मानसरोवर के अमृत के समान जल से पाली हुई हंसिनी कहीं खारे समुद्र में जी सकती है। नवर साल बन बिरहन शीला, सोह की कोकिल विपिन करीला। रहूं भवन यस हृदय विचारी, चंद बदन दुख कानन भारी। नवीन आम के वन में विहार करने वाली कोयल क्या करील के जंगल में शोभा पाती है। हे चंद्रमुखी, हृदय में ऐसा विचार कर तुम घर पर ही रहो, वन में बड़ा कष्ट है। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। सहज सुहृद गुर स्वामी सिख, जो न करहि सिर मानि। सो पछताई अघाई उर, अवसि होई हित हानि। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। स्वाभाविक ही हित चाहने वाली गुरु और स्वामी की सीख को जो सिर चढ़ाकर नहीं मानता, वह हृदय में भरपेट पछताता है और उसके हित की हानि अवश्य होती है। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। सुनि मृदु बचन मनोहर प्रिय के, लोचन ललित भरे जल सिय के। शीतल सिख दाहक भय कैसे, चकई शरद चंदनी जैसे। प्रियतम के कोमल तथा मनोहर वचन सुनकर सीता जी के सुंदर नेत्र जल से भर गए। श्री राम जी की यह शीतल सीख उनको कैसे जलाने वाली हुई, जैसे चकवी को शरद ऋतु की चांदनी रात होती है। उतरनु आव बिकल भय देहि, तजन चाहत सुचि स्वामी स्नेही। बर बस रोकि बिलोचन बारी, धरि धीरज और यवनी कुमारी। जानकी जी से कुछ उत्तर देते नहीं बनता। वे यह सोचकर व्याकुल हो उठी कि मेरे पवित्र और प्रेमी स्वामी मुझे छोड़ जाना चाहते हैं।
नेत्रों के जल आंसुओं को जबरदस्ती रोककर वे पृथ्वी की कन्या सीता जी हृदय में धीरज धरकर लागी सासु पग कह कर जोरी क्षम विदेवी बड़ी अभिनय मोरी दीन प्राणपति मोहि सिख सोई जेहि विधि मोर परम हित होई। सास के पैर लगकर हाथ जोड़कर कहने लगी, हे देवी, मेरी इस बड़ी जिठाई को क्षमा कीजिए। मुझे प्राणपति ने वही शिक्षा दिया जिससे मेरा परम हित हो। मैं पुनि समुझ देख मन माही पिय वियोग सम दुख जग माही। देवी पूज पद कमल तुम्हारे सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। परंतु मैंने मन में समझकर देख लिया कि पति के वियोग के समान जगत में कोई दुख नहीं है। देवी पूज पद कमल तुम्हारे सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। प्राणनाथ करुणायतन सुंदर सुखद सुजान। तुम बिन रघुकुल कुमद विदो सुरपुर नरक समान। देवी पूज पद कमल तुम्हारे सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। हे प्राणनाथ, हे दया के धाम, हे सुंदर, हे सुखों के देने वाले, हे सुजान, हे रकुल रूपी कुमुद के खिलाने वाले चंद्रमा, आपके बिना स्वर्ग भी मेरे लिए नरक के समान है। देवी पूज पद कमल तुम्हारे सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। मातु पिता भगिनी प्रिय भाई प्रिय परिवार सुहृद समुदायी। सास ससुर गुर सजन सहाई सुत सुंदर सुशील सुखदाई। माता पिता बहन प्यारा भाई प्यारा परिवार मित्रों का समुदाय सास ससुर गुरु स्वजन बंधु बांधव सहायक और सुंदर सुशील और सुख देने वाला पुत्र। जह लगी नाथ नेह अरुणाते पिय बिनुतियहि तरनि हुते ताते। तनु धनु धाम धरिन पुर राजू पति विहीन सब शोक समाजू। हे नाथ, जहाँ तक स्नेह और नाते हैं, पति के बिना स्त्री को सभी सूर्य से बढ़कर तपाने वाले हैं। शरीर धन घर पृथ्वी नगर और राज, पति के बिना स्त्री के लिए यह सब शोक का समाज है। भोग रोग समभूषण वारो जम जात ना सरिस संसारो। प्राणनाथ तुम बिनु जग माही मोह कहो सुखद कतहु कछु नाही। भोग रोग के समान है, गहने भार रूप हैं और संसार यम यातना नरक की पीड़ा के समान है। हे प्राणनाथ, आपके बिना जगत में मुझे कहीं कुछ भी सुखदाई नहीं है। जिय बिनु देह नदी बिनु बारी तैसी नाथ पुरुष बिनु नारी। नाथ सकल सुख साथ तुम्हारे शरद विमुल विदु बदनु निहारे। जैसे बिना जीव के देह और बिना जल की नदी, वैसे ही हे नाथ बिना पुरुष के स्त्री है। हे नाथ, आपके साथ रहकर आपका शरद पूर्णिमा के निर्मल चंद्रमा के समान मुख देखने से मुझे समस्त सुख प्राप्त होंगे। देवी पूज पद कमल तुम्हारे सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। खग मृग परिजन नगरु बनो बल कल विमल दुकूल। नाथ सात सुर सदन सम पर नसाल सुख मूल। देवी पूज पद कमल तुम्हारे सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। हे नाथ, आपके साथ पक्षी और पशु ही मेरे कुटुंबी होंगे। वन ही नगर और वृक्षों की छाल ही निर्मल वस्त्र होंगे और पर्णकुट पत्तों की बनी झोपड़ी ही स्वर्ग के समान सुखों की मूल होगी। देवी पूज पद कमल तुम्हारे सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। जय श्री राम।